तो गाइस आज हम लोगा वैली कलाम में आए हैं। ये 2 फरवरी 2025 का दिन है, सॉरी 4 फरवरी। तो ये आप चेक करें कितनी बर्फ़बारी है। माशाल्लाह धूप बहुत अच्छी निकली हुई है। सुबह ही यहाँ पे बर्फ़बारी हुई है तो धूप माशाल्लाह बहुत अच्छी निकली हुई है। तो ये चेक करें आप, माशाल्लाह।